हेलो गाइस, ये देखिए प्यारे प्यारे पपीज़ कैसे आपस में फाइट कर रहे हैं। गाइस, ये टोटल 5 बहन भाई थे, पर बाकी पता नहीं कहाँ पर इनके भाई बहन चले गए। सो अब ये दोनों शायद इनको भूख लगी होगी, तो इसलिए ये ऐसे झगड़ रहे हैं। इनकी मम्मी थोड़ी देर में आती होगी। गाइस, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ऐसी वीडियो के लिए। थैंक यू।